अपने को हिचकी आती है, तो उसके रिगार्डिंग भी एक ऐसे क्रेजी थियरी है भाई। तो भाई तेरे को पता है कि अपन सबसे पहले तो फिश थे, पानी में रहते थे, उसके बाद अपन एम्फीबियंस बने, तो अपने को लंग्स आ गए। फ्रॉग को लंग्स है, बट फ्रॉग एट द सेम टाइम पानी में भी रह सकता है। कभी कभी गलती से लंग्स में पानी चले आता था ना, तो ऐसे हिकअप्स आके वो मतलब वो बाहर निकालता था। और इसके लिए अभी भी वो एक कहीं ना कहीं दिमाग में वो मेमोरी जुड़ी हुई है कि अभी भी कभी होता है अपने को अचानक हिकअप्स आते हैं। Watch full podcast on YouTube right now.